नाम राकेश कुमार है। मैं मुंगेर से आया हूँ। आज डिस्ट्रिक्ट प्रोजेक्ट ऑफिसर का इंटरव्यू होना था, लेकिन बिना किसी पूर्व सूचना का यहाँ पे ये कह दिया जा रहा है कि ये कैंसिल हो गया, कोई कह रहा है पोस्टपोन हो गया है। और मुंगेर से आने में जो परेशानी हुई है, ये सोच कर आए कि आज इंटरव्यू देकर मैं यहाँ से जाऊँगा, कुछ अच्छा हो पाएगा, लेकिन यहाँ तो हम लोग पूरे परेशानी में फंस गए हैं। आप कहाँ से? मुजफ्फरपुर से आए हैं। आप किसके लिए आए हैं? डिस्ट्रिक्ट पोस्ट ऑफिसर के लिए अप्लाई करने के लिए आए थे, लेकिन यहाँ आने पर पता चला कि मॉर्निंग से 6 बजे से आए, उनके प्यार से खाना नहीं गए, लेकिन इनके ऑलरेडी इनके पास मिस अंडरस्टैंडिंग है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया 12 बजे से इंटरव्यू का टाइम था। ग्रेजुएशन में पोस्ट ग्रेजुएट में ये लोग खुद क्लियर नहीं है। क्या हुआ अभी तक? ग्रेजुएशन पोस्ट ग्रेजुएट खुद क्लियर नहीं है, इसलिए पोस्टपोन कर दिया गया। नहीं मिला है हम लोगों को कि ये कब फिर किया जाएगा। पोस्टपोन हुआ है तो अगले तारीख क्या है ये आप कहाँ से आए हैं? समस्तीपुर से आया हूँ, ताजपुर से। क्या नाम है आप? विजय कुमार सिंह। क्या दिक्कत हुआ है? दिक्कत ये है, देखिए 12:30 बजे आज इंटरव्यू का टाइम था डिस्ट्रिक्ट प्रोजेक्ट ऑफिसर के लिए। अभी 2:30 बज गया, अभी तक कुछ कंफर्मेशन नहीं आया है कब होगा। सीधे बोल रहे हैं कैंसिल हो गया है। ये लोग खुद कुछ भी नहीं बता रहे हैं अभी तक। आप कहीं किसी पदाधिकारी से मिले? नहीं कोई बात करने के लिए तैयार नहीं हो रहा है। डीएम साहब ने क्या बताया? डीएम साहब से मुलाकात नहीं हो पाई है। अच्छा, तो क्या जानकारी? क्या जो भी डिसीजन लोग लेते हैं वो शाम तक या कल तक वेबसाइट पे आ जाएगी। तो आप लोग क्या करेंगे? शाम तक रुकेंगे या वेबसाइट का ही वेट करेंगे? वेबसाइट के वेट करेंगे। आपका नाम क्या? कैसे आए हैं इसमें यहाँ पे? आवेदन किया गया और इसका 15 तारीख को इंटरव्यू होगा। हाँ, इसके लिए हम लोग सुबह आज आए हैं। तो आज तो इंटरव्यू कैंसिल होने को लग रहा है, तो क्या जानते हैं पूर्व सूचना के आपको? आप कैंसिल कर दिया गया है कि यहाँ पे समस्तीपुर से आए हैं डिस्ट्रिक्ट प्रोजेक्ट ऑफिसर के लिए। यहाँ पे गुमराह किया जाए, कुछ बताया नहीं जा रहा है सही ढंग से। अच्छा, मैं मुजफ्फरपुर से आया हूँ, शिवानंद कुमार। आप डिस्ट्रिक्ट प्रोजेक्ट के लिए यहाँ कुछ बताया नहीं जा रहा है, पूरा किया जा रहा है। महिला कहाँ है? कुछ फीमेल कैंडिडेट कहाँ से आए हैं? आवाज थोड़ा बोलिए। मुजफ्फरपुर से आए हैं। क्या दिक्कत हुआ? यहाँ पे किस लिए आए थे? वैकेंसी था। तो क्या हुआ, क्या जानकारी मिला आपको? वही बीटेक वाले को नहीं लिया जाएगा। बीटेक वाले को नहीं लिया जाएगा। वैकेंसी किस स्तर पे निकला था? इंटरव्यू के लिए भी बुलाया गया था, जिसको अभी स्थगित कर दिया गया है। बाद में डीएम साहब बोले कि वो जो है 8 या 9 को हो। तो फिर वो स्थगित किया गया। आपका नाम क्या है? अभिषेक। और कहाँ से आप आए हैं? पटना से। पटना से आप आए हैं। और ये सूचना ऐसे नहीं मिला था आप लोग को? यहाँ आने के बाद पता चला गया? ये अभी 12:30 बजे के बाद पता चला है। बताइए। इससे पहले कोई नोटिफिकेशन नहीं आया था। टाइम जो और आपके साथ परेशानी हुई है, बोलिए। बिना किसी पूर्व सूचना का 12:30 से इंटरव्यू की टाइम थी, अभी बताई गई। अब ये स्थगित हुआ है, पोस्टपोन हुआ है। किसी तरह की बात अभी तक सामने नहीं आई है। कुछ लड़के कह रहे हैं कि 8 या 9 वो एप्लीकेशन दे साइट दीजिए। एप्लीकेशन दिया गया नहीं है, ना ही कुछ इस तरह का मेल किया गया है किसी को। आगे जाके कलेक्ट्रेट का फोटो डाल लीजिए।